सो हेलो गाइस एंड वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल मोबाइल हेल्प पर। आज के वीडियो में बात करने वाले पोको C65 के फ़ोन में वॉल्यूम से प्रॉब्लम कुछ भी है। इस वीडियो में लाइव प्रूफ मैं बताऊंगा। अगर आपका वॉल्यूम बढ़ाना चाहते हो या कम करना चाहते हो तो इस सेटिंग कैसे करोगे, इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। हम आपको पूरा सेटिंग के द्वारा बताएंगे। इसके लिए आपको सेटिंग ओपन कर लेना है। सर्च का आइकान देखने को मिल जाता है। सर्च के आइकान पर आपको खाली सर्च करना है मोनो। यहाँ पे सर्च लिखने का क्या गाइस, MO, यहाँ पे देख सकते हो मोनो। जब लिखोगे MONO मोनो लिख के सर्च करना है। सर्च करने के बाद फर्स्ट वाला ऑप्शन देखने को मिल जाता है मोनो वाला, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इसमें जब आप क्लिक करोगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस तो हो जाएगा। यहाँ पे वॉल्यूम का पहला वाला ऑप्शन देखने को मिलता है मोनो का, इसको ऑन कर देना है। इसके बाद यहाँ वॉल्यूम का जो है कितना बढ़ाना चाहते हो यहाँ से बढ़ा लीजिए। इसके बाद जब आपका वॉल्यूम बराबर आना चालू हो जाए तो वहाँ पे ले जाके छोड़ दीजिए। इसी तरह से आपको वॉल्यूम बढ़ाना। अगर हमारी वीडियो यूजफुल लगे तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।